सुबह मैं ऐसे ही ऊपर आकर देखता हूँ कि हमारी मुर्गी ने जो माशाल्लाह से जो है ना 2 बच्चे निकाल दिए हैं। तो माशाल्लाह से ये मेरे लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय न्यू मिनी व्लॉग। तो जब मैं इनको खाना वगैरह देने लगता हूँ तो फिर मेरी नज़र जाती है तो माशाल्लाह से इसने टोटली 4 बच्चे निकाले थे। तो क्योंकि मैंने इसके नीचे जो है टोटल 6 अंडे रखे थे। फाइनली जो है ना हमारे बेबीज भी बाहर आ चुके हैं। तो आप लोग वीडियोस देख रहे हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर माशाल्लाह लिखना मत भूलिएगा। ये जो है ना बहुत जल्द मेरे को इनकी जगह भी चेंज करनी होगी, क्योंकि आपको पता ही है कि छत पर चूहा आकर इनको खाकर चला जाता है। तो इसलिए अभी वेट करें पार्ट 2 के लिए। इसी करते हैं मिनी व्लॉग को। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिलहाल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।